क्वेश्चन यहाँ पे है, एक बियर गिर रहा है कितने से, 10 मीटर से, कितने सेकंड में, √2 सेकंड में। तो आपको उसका कलर बताना है। फॉर्मूला लगाओ, S इज इक्वल टू UT प्लस, जल्दी जल्दी लगाओ, टाइम कम है, हाफ GT स्क्वायर। S कितना है 10, फॉल करा U0, हाफ GT, T देखो T का वैल्यू कितना है √2, इसको खोलो 2 से 2 मर गया, G का वैल्यू कितना है 10। अब देखो ये अर्थ का शेप है, यहाँ पे क्या होता है, ये हमारा क्या है इक्वेटर, यहाँ पे कितना होता है 9.8, यहाँ पे कितना हो गया 10। तो ये क्या हुआ, ये कौन सा जगह हुआ, पोल, पोल पे कौन सा बियर होगा, पोलर बियर, पोलर बियर का रंग क्या होगा, व्हाइट। आंसर क्या है, व्हाइट।